Hey champions, what's up with you? Thank you so much for tuning back into my channel. It is hashtag WinnerAsVision and I'm your personal auxiliary Vinay Panekar. Tuning up back with another important video with the same energy and spark because of you guys. My health has been recovered and I'm coming up with a bounce back question bank series in which I'm going to give you some important questions of geography, out of which everything not but anything will surely come up, just like how this happened in history paper. I'm so happy for your history paper, guys. Also, whatever we have studied yesterday and day before yesterday for history has just come up in the paper. Today's paper, I must say, it was a standard paper of history. Achha, keeping it all apart, right now we have to focus on geography paper. Alright, for history, we'll have a separate talk onto the channel when I'll come live. Coming on to the important part of geography. Geography mein mujhe aapko ye batane ka hai guys, there are very least number of chapters. See, you have to just film sum up this 9 chapters, that's it. And out of that, I would like to tell you is the chapter that you are ignoring the most is the most important chapter. I have seen many students ignoring this first chapter, which it equally have got an important mark. Okay, I would tell you guys that if you are ignoring this chapter, I must say you that one question of this chapter from every angle is going to be asked to you in the examination of chapter number 1. You should not leave even a single dot of this chapter getting unnoticed by you. You have to make sure that you are putting a thorough eye onto this chapter. And whatever we have studied, you should be by hearting out of this chapter. The chapter number 1 carries that importance, alright? Talking about 2nd, 3rd and 4th chapter, I would say 2nd and 3rd are the easiest chapter. 4th and 5th are the twisty chapters, but they have got least amount of importance. I must say not least amount of importance, they have got importance. Unlo ko importance hai. बट उसका इंपॉर्टेंस कैसा है पता है कि अगर मैं आपको बोलूँगा ये करने के लिए तो मुझे लगेगा फिर वो भी करना चाहिए, फिर वो भी करना चाहिए, फिर वो भी करना चाहिए. मैं इसके वजह आपको ये सपोर्ट करते हुए बोलूँगा कि 6th, 7th, 8th और 9th चैप्टर है ना, इन लोग के ऊपर ज़्यादा फोकस करना. बिकॉज ये ईजी भी है एट द सेम टाइम. अगर आपने ज़िंदगी में पढ़ाई नहीं करके, अगर आप सिर्फ आज के दिन पढ़ रहे हो या कल के दिन पढ़ रहे हो, दो दिन पढ़ के अगर आप एग्जाम देने वाले हो, तो 6, 7, 8, 9 और फर्स्ट चैप्टर ऐसा है जो आपको पढ़ना चाहिए. एंड अगर आपने ऑलरेडी बहुत कुछ पढ़ चुका है ज्योग्राफी में, ज्योग्राफी का पेपर आज मैं आपको बता दूँ, पोर्शन आने के बाद में पहली बार हो रहा है ज्योग्राफी का पेपर. पोर्शन आने के बाद में पहली बार कोरोना के वजह से 2020 में पेपर कैंसिल हो गया था. 21 में पेपर हुआ ही नहीं था. 2022 में यू आर द फर्स्ट बैच हु आर गोइंग टू राइट डाउन ज्योग्राफी पेपर. यू जस्ट नीड टू मेक श्योर दैट यू आर गिविंग योर बेस्ट. एंड फॉर दैट बेस्ट टू हैपन, आई एम कमिंग अप विद मोर एंड मोर इम्पॉर्टेंस. लेट्स जस्ट मूव ऑन टू फील्ड विजिट चैप्टर. नथिंग ओवर योर इज इम्पॉर्टेंट. वॉट यू शुड कैरी फॉर फील्ड विजिट, वॉट ऑल थिंग्स आर इम्पॉर्टेंट, दीज ऑल क्वेश्चन में टर्न अप. But you need to make sure that you're just putting an eye onto all these things, a thorough eye, that took a thorough eye, because thorough eye is important. All right, putting up a blind eye should not be your main work in this. All these question answers, मैं से मैं आपको बता दूँ 1, 2, 3, 4, 5 में से एक भी आंसर ऐसा नहीं है जो इंपॉर्टेंट नहीं है. ये पांचों आंसर आपको करके जाने का है. 4 mark के लिए अगर आपको ये क्वेश्चन इसमें से एक नहीं आया तो I can bet you, I'll give you my 3 kidneys free, for sure I'll give you. 1, 2, 3, 4, 5 में से पक्का एक टर्न अप होने वाला है. पाँचों करके जाना, अच्छे से करके जाना. ओके, कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट चैप्टर, दैट इज 2nd नंबर चैप्टर. चैप्टर नंबर 2, वी हैव गॉट ओवर योर नेम ऑफ द कंट्री. नाउ ऑनवर्ड्स कंपैरिजन स्टार्ट्स बिटवीन इंडिया एंड ब्राजील. नाउ यू नीड टू मेक श्योर दैट ये सारा जो क्वेश्चन है यहाँ पर दिख रहा है आपको, ब्राजील इज नोन एज द कॉफी पॉट ऑफ द वर्ल्ड, इज द 2nd लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ कॉफी, और फर्स्ट लार्जेस्ट एक्सपोर्टर. यू नीड टू मेक श्योर दैट एवरीथिंग एंड एवरीथिंग दैट यू आर जस्ट लुकिंग ओवर योर हैज टू बी अंडरस्टूड बाई यू. योर यहाँ पे आपको ये डायग्राम में याद रखना है कि राजस्थान इज द लार्जेस्ट स्टेट, गोवा इज द स्मॉलेस्ट स्टेट. ओके, मुंबई लाइज समवेयर ओवर योर, यस. एंड देन वी हैव गॉट ओवर योर सिक्किम, हिमालयास. ओके, यहाँ पर अपना अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मणिपुर है, मिजोरम है, ये आपका क्या है, वेरी गुड, ईस्टर्न हिमालयास है. देन ओवर योर इधर पे आपको दिख रहा है ये इतना हिस्से में आपका, ये जो है इतना पूरा हिस्सा आपका वेस्टर्न हिमालयास है. ओके, ये सारा आपको मैप बेसिस पे क्वेश्चन आ सकता है. यू नीड टू मेक श्योर दैट यू आर राइटिंग इट डाउन वेरी प्रॉपरली. नाउ ओवर योर यहाँ पर देखो, यहाँ पर न्यू दिल्ली दिखा आपको,
let me change the color. Let me hear that guy. Let me hear that guy. Yes. Can you just see this over here, blue color? That is the circle which I had made of blue color has a New Delhi inside it. This can also be the question asked to you in the form of maps. Yahan par aapko ye baat dhyan rakhna hai ki yahan par आपको एग्जाम में न्यू दिल्ली डायरेक्टली नहीं पूछेंगे उन लोग मैप में, उन लोग आपको क्वेश्चन को ट्विस्ट करके पूछेंगे. कैसे पूछेंगे आपको? कंट्री कैपिटल. तो कंट्री कैपिटल आपको लिखना आना चाहिए, इट्स न्यू दिल्ली. ऑलराइट, नाउ मूविंग फर्दर हेड, वी हैव गॉट ब्राजील ओवर हियर. ब्राजील का ये मैप अगेन इंपॉर्टेंट है. अमेजोनास, रोराइमा, अम्मापा, देन वी हैव गॉट नेब्लिना. किधर इधर पर नेब्लिना भी इंपॉर्टेंट है. सांता कैटरीना, साओ पोलो, ब्रसीलिया. ओके, ये सारे रियो डी जनीरो. ये सारे नाम जो ऐसे हैं ना, जो आपको मैं मैप के थ्रू समझाने वाला हूँ कि ये एग्ज़ाम में आपको कैसे इसको याद रखना है. एग्ज़ाम में आपको मैप का क्वेश्चन आएगा, अगर आप भूल जाते हो तो कैसे याद करोगे. एक मस्त वाला फुल फ्लेज्ड वीडियो मैंने बना के रखा है आपको मैप समझाने के लिए. बिल्कुल टेंशन मत लेना, मैं हूँ आपके साथ में थ्रू आउट द टाइम. ओके, एंड देन वी आर गोइंग टू जस्ट सेलिब्रेट आवर विक्ट्री. ओके, आ इंडिपेंडेंस डे आई मस्ट से. यहाँ पर देखो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ ब्राज़ील, ये प्लीज करके जाना एक बारी. ये देखो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ ब्राज़ील एंड हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ इंडिया, दोनों के बीच में ना कंपैरिजन आ सकता है. तो यू नीड टू मेक श्योर दैट यू आर जस्ट स्टडिंग इट वेरी वेल. एंड विद दिस आई विल टेल यू दैट दिस ऑब्जेक्टिव्स डू रियली कैरी इंपॉर्टेंस गाइस. 20 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव है, यू शुड नॉट मिस इट अप. ओके, then moving further ahead, again I just tell you that this map exactly carries that importance that I would like to tell you in the map series when I'll make it. यहाँ पर ये वेस्टर्न घाट जो है, सह्याद्री रेंज जो है, यहाँ पर ये अपना ईस्टर्न हिमालयाज जो है, यहाँ पर जो अपना वेस्टर्न हिमालयाज है, ये ग्रेट इंडियन डेजर्ट जो है, ये सारा का सारा उतना ही इम्पॉर्टेंट है. ओके, बट ये आपको मैं यहाँ पर टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं मैप के बारे में. हम लोग आगे बढ़ते हैं क्योंकि मैप को मैंने एक अलग से वीडियो में समझाया है. अब मैं आपको बोलूँ यहाँ पर आंसर में, आपको प्लीज़ और प्लीज़ करके हिमालय करके जाना है. हिमालय को बिल्कुल भी अनदेखा मत करना. फिर यहाँ पर ब्राज़ील में आपको ये बात ध्यान रखना है कि आप दो हाईलैंड्स करके जा रहे हो. हाईलैंड्स इज एन अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रॉम एवरीवेयर. मैं बहुत रिसर्च करने के बाद मैं आपको इंपॉर्टेंस देता हूँ. ये मेरे मन में आया, मैंने ऐसा स्टार बना दिया, गैलेक्सी बना दिया, वैसा नहीं है. मैं आपको हमेशा यहाँ पर क्या बोलता हूँ कि ये जो मैं बताता हूँ ना आपको, ये इंपॉर्टेंस एग्जाम में आ चुका है, ऑलरेडी आ चुका है. बट ज्योग्राफी का पेपर पहली बार हुआ है, होने वाला है, आप लोग लिखने वाले हो पोर्शन चेंज होने के बाद में पहली बार. तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पर कि आप लोग जो है वो पहले लकी लोग हैं, जिन लोगों को सबसे पहला पेपर ज्योग्राफी का आने वाला है. और जब भी कोई पेपर फर्स्ट टाइम आता है तो वो इजी ही आता है. तो यू नॉट हैव टू वरी गाइस, एंड ओवर द टॉप यू हैव मी, सो यू नीड नॉट हैव टू वरी अ बिट. यहाँ पर द प्लेन्स पढ़ लेना है आपको. ओके, देन मूविंग फर्दर अहेड, वी हैव गॉट ओवर योर ड्रेनेज ऑफ अमेजॉन बेसिन. प्लीज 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 रेफर द क्वेश्चन. यू नो वॉट गाइज, वेन आई वॉज राइटिंग माई ज्योग्राफी पेपर लाइक 7 years बैक डाउन द लाइन, आई वॉज सो मच डम्बस्ट्रक टू लुक एट द पेपर बिकॉज एवरीथिंग एंड एनीथिंग दैट आई हैव स्टडीड हैवंट कम आउट ऑफ इट. बट यू नो वॉट, मेरे को पता है कि मैंने कुछ भी नहीं इसमें से पढ़ा है जो भी पेपर में आया हुआ है. बट जो भी मैंने पढ़ा था ना, मैंने उसके रिलेटेड सब कुछ लिखा था. पूरे पेपर को ऐसा भरा था ना कि लगना चाहिए कि क्लास का टॉपर मैं ही हूँ. देखने वाले को लगना ही चाहिए, एग्जामिनर को, कि मतलब क्या लिखा यार भर भर के इसने. तो मैं तुम लोगों को बोलूँ, अगर आप पढ़ रहे हो, अगर आपको दिमाग में कोई कॉन्सेप्ट याद नहीं आ रहा है तो आप उसके रिलेटेबल कॉन्सेप्ट लिखना, उसको प्लीज़ छोड़कर मत आना बिल्कुल भी. अगर आपने छोड़कर आया तो फिर वो वैसे वाले वॉरियर की तरह कहानी हो जाएगी आपकी, कि सामने वाले कुत्ते को देखकर वो शेर समझ बैठा और वो डर के मारे पीछे भाग के आ गया. ऑलराइट, नेक्स्ट ओवर ईयर, मूविंग फर्दर हेड, वी हैव गॉट नथिंग इंपॉर्टेंट ओवर ईयर. जस्ट मेक श्योर दैट यू आर जस्ट पुटिंग योर आई ऑन टू दिस ऑब्जेक्टिव्स. कमिंग ऑन टू द फोर्थ चैप्टर, आई टोल्ड यू फोर्थ चैप्टर इज नॉट दैट इंपॉर्टेंट फ्रॉम माई पर्सपेक्टिव गाइज. इफ यू हैव स्टडीड इट ऑलरेडी दैट्स गुड इनफ फॉर यू, बट फ्रॉम माई पर्सपेक्टिव आई वुड टेल यू दैट दिस चैप्टर इज नॉट दैट इंपॉर्टेंट. मूविंग फर्दर हेड, यहाँ पे ग्राफ भी जो है ना, ग्राफ भी मैंने समझा दिया अच्छा खासा एक न्यू वीडियो बनाकर. वो वीडियो कल या कल रात तक आ जाएगा, डोंट वरी.
एग्जाम के एक दिन पहले ही आ जाएगा. ओके कल, मतलब मैं अभी रात में, बहुत रात में 2:40 को वीडियो बना रहा हूँ, तो इट विल बी कल फॉर मी. देन मूविंग फर्दर हेड ओवर योर, ये चैप्टर में मैंने आपको बोला ना कुछ इंपॉर्टेंस है ही नहीं, सिर्फ इसका मेक श्योर करना कि आप बार ग्राफ अच्छे से करके जा रहे हो, जो भी इसमें जो ग्राफिकल क्वेश्चंस है ना वो करके जाना. एंड यहाँ पे मेक श्योर करना कि आप जो थोड़े बहुत क्वेश्चंस उसको देख रहे हो, अगर आपने पढ़ा है तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, चैप्टर इंपॉर्टेंट है ही नहीं. नेचुरल वेजिटेशन आई वुड टेल यू गाइस, यहाँ से ना तो क्वेश्चंस बने ये चैप्टर से ज़्यादा, और ना ही ये चैप्टर थोड़ा भी बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर इसके अंदर को थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट कुछ है तो ये एनाकोंडा और फिर पिंक डॉल्फिन, ये सारे क्वेश्चंस जो है ना आपको ग्राफ में से आने वाले हैं, तो आई वुड टेल यू दैट प्लीज़ रेफर ऑल द स्टफ्स. और राइट, आपको पता चलना चाहिए कि नेम द फॉलोइंग आएगा, तो आपको ये लिखना चाहिए यहाँ पर, बंगाल टाइगर, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड एंड ऑल दैट. फिर वाइल्ड लाइफ इन इंडिया, वाइल्ड लाइफ इन ब्राज़ील, लायन, जेजेंटिक गैंगेटिक डॉल्फिन, स्वैम डियर, क्रोकोडाइल्स. ऑल राइट, देन मूविंग फर्दर हेड वी हैव गॉट इंडियन वाइल्ड लाइफ एंड दिस लाइफ एंड दैट लाइफ एंड विद दिस दिस चैप्टर गेट्स ओवर. अगेन नथिंग स्टैंड्स इंपॉर्टेंट आउट ऑफ दिस चैप्टर, यू नीड टू मेक श्योर दैट दिस टू ट्रीज कम इन टू इंडिया एंड दिस टू ट्रीज कम इन टू ब्राज़ील. ऑल राइट, मूविंग फर्दर हेड वी गॉट दिस चैप्टर विच अगेन स्टैंड्स एन इंपॉर्टेंट चैप्टर. इफ यू आर मिसिंग दिस चैप्टर दैट मीन्स यू हैव means that simply means that you are losing your 5-6 marks over here. Then we are moving further ahead. We have got distribution of population and Indian population density. मैं आपको बता दूँ कि ये बहुत ही important map है जो मैंने importantly अच्छे से बहुत ही बढ़िया तरीके से मैंने किधर explain किया है वापस से नवे video में. ओके तो मैं यहाँ पर एकदम फटाफट स्पीड में एक्सप्लेन करके आगे नहीं बढ़ूंगा, मुझे तरीके से समझाना है आपको, इसके लिए मैं टाइम लूंगा और आराम से आपको समझाऊंगा. ओके देन मूविंग फर्दर अहेड, ब्राज़ील का भी ये मैप पूरा मैंने एक्सप्लेन करके समझा दिया है. मैं अभी आपको अगर ये बात बोलूँ तो इसको आपको नोट डाउन कर रखना डायरी के अंदर कि ये क्वेश्चन आ सकता है 6 मार्क्स के लिए, 6 मार्क्स के लिए क्वेश्चन आएगा. प्लस आपको इसके अपर ये डायग्राम बनाने के साथ साथ उन्होंने आपको ये भी बोलेगी कि नीचे आप क्वेश्चन लिख, क्वेश्चन का आंसर भी दो आपके डायग्राम के बेसिस के ऊपर. समझ में आया? तो आपको ये बात याद रखना है कि ये जो भी यहाँ पर दिया है ना, रेफरेंसेस दिया है यहाँ पर, रेफरेंस ब्लू बॉक्स, पिंक बॉक्स, जितने भी बॉक्स है इसको आप समझ लो. और मैंने ये घटिया से मैंने पिरामिड वाले बार ग्राफ को मैंने बहुत दिल से आपको एक्सप्लेन करने के लिए एक वीडियो बना के रखा है, वो भी वीडियो आ जाएगा, आप उसको देखना. बट ये दोनों भी जो ग्राफ मैंने बताया है इसको प्लीज़ आप नज़रअंदेखा मत करना, 6 मार्क के रास्ते लगा दोगे अगर आपने इन लोगों को नहीं पढ़ा तो. प्लीज़ आई मेक श्योर दैट फ्रॉम माई साइड आई ट्राई माई लेवल बेस्ट टू मेक यू पास इन दिस. आउट ऑफ 6 यू शुड गेट डेफिनेटली 6 ओनली. But if you put a blind eye on this and you ignore that video, you'll definitely come across a problem, all right? That at the end moment you'll not be able to solve and then you'll be just stucking up. Then moving further ahead, we have got this chapter, importance. Okay, coming on to this part, I'll tell you importance from this area, okay? देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, इधर पे ही आपको ये पूरा अच्छे तरीके से राइट और रॉन्ग और ये सब अच्छे से करके रखना है. देन यहाँ पर जब आपका आंसर द क्वेश्चन एज पर द इंस्ट्रक्शन आता है, उसमें वो वापस एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू पे वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है. यहाँ पर मैं बता दूँ आपको कि पॉपुलेशन डेंसिटी वाला आपको समझना है. पॉपुलेशन इज एन इम्पॉर्टेंट रिसोर्स, इंडियाज़ पॉपुलेशन डेंसिटी इज़ हाई, प्लीज़ ये अंडरस्टैंड करो, लेबर इंटेंसिव कंट्री है अपनी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये. ओके द डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन इज पार्स इन अमेजोन बेसिन, बारिश बहुत होती है, मिट्टी गिल्ली रहती है, ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी है नहीं, इसके लिए बिल्कुल डेंसिटी है ही नहीं वहाँ पर पॉपुलेशन की. स्पार्स मतलब किल्लत है, कमी है, स्कार्स. ऑल राइट, मूविंग फर्दर हेड, ह्यूमन सेटलमेंट चैप्टर अगेन इज इट्स इंपॉर्टेंट चैप्टर, डोंट ट्राई टू मिस इट अप बिकॉज यू विल जस्ट एंड अप लूजिंग योर मार्क्स इफ यू डू दैट. मूविंग ऑन दिस चैप्टर आई वुड कम ऑन टू द क्वेश्चन पार्ट. बेसिकली अ क्वेश्चन पार्ट में मैं आपको आगे बताऊंगा कि क्या इंपॉर्टेंट है. गाइज यहाँ पर ये बात ध्यान रखना है कि ये मैप को मैंने समझाया है मैप वाले क्वेश्चन में, और आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन पार्ट में क्या है, आके क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है. या इट स्टार्ट्स फ्रॉम योर एग्जैक्टली अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर इज द मेजर फैक्टर अफेक्टिंग सेटलमेंट. भाई पानी नहीं रहेगा तो कुछ कर ही नहीं पाएंगे, राइट? तो ये क्वेश्चन आने के चांसेस है.
मूविंग फर्दर एंड ओवर हियर, अपने इंडिया से क्वेश्चन अगर उठाया जाए तो ये वाला आएगा, एक्सेप्ट दिल्ली एंड चंडीगढ़ अर्बनाइजेशन इज लो इन द अदर पार्ट्स ऑफ द इंडिया. ओके, अदर पार्ट्स ऑफ द इंडिया बोलते हैं आपको समझ में आ जाना चाहिए कि क्या किस चीज़ के बारे में बताया गया है. अर्बनाइजेशन इज इंक्रीजिंग रैपिडली इन द इंडिया. ओके, अगेन दिस इज इम्पॉर्टेंट एंड फ्रॉम ब्रीफ आई वुड टेल यू गाइज दैट स्टडी दिस, इम्पॉर्टेंटली स्टडी दिस क्वेश्चन, राइट अ कंपैरेटिव नोट ऑन अर्बनाइजेशन इन ब्राज़ील एंड इंडिया. ओके, एंड व्हाई डू ह्यूमन सेटलमेंट्स ग्रो इन स्पेसिफिक लोकेशन ओनली, एक पर्टिकुलर लोकेशन पर ह्यूमन सेटलमेंट क्यों ग्रो होती है वो आपको समझाने आना चाहिए. ऑलराइट, मूविंग ऑन द नेक्स्ट पॉइंट, वी आर जस्ट मूविंग अहेड ऑन द न्यू चैप्टर, दैट इज चैप्टर नंबर 8. ओके, इकोनॉमी एंड ऑक्यूपेशन. ऑलराइट, व्हेन मूविंग ऑन टू दिस चैप्टर आई विल टेल यू दैट दिस पाई डायग्राम्स आर नॉट दैट इंपॉर्टेंट, डोंट वरी, डो नॉट स्टडी ऑल्सो दैट थिंग, इट्स अ बिग शिट विच इज देयर इनसाइड द सब्जेक्ट. देन मूविंग फर्दर अहेड, ऑल दिस डायग्राम्स are useless, hopeless, worthless, anything, whatever is suitable with less, you can apply over here and just try to ignore it up. Then moving here, we have got fishing in India, fishing in Brazil is another important distinguished tribe answer, which may stand important as per the examination point of view, but I would tell you that if you fail to ignore this answer, industries in Brazil, that means you are the biggest, wisest fool. Alright, because मैं आपको बता रहा हूँ कि इंडस्ट्रीज इन इंडिया, इंडस्ट्रीज इन ब्राज़ील, ये दोनों क्वेश्चन आपको डिस्टिंग्विश बिटवीन के फॉर्म में आ सकता है और इसको किस तरीके से वाह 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 बड़ा चढ़ा के कैसा लिखने का है मैं आपको बताऊंगा वो पेपर प्रेजेंटेशन के वीडियो में. कौन से वीडियो में? पेपर प्रेजेंटेशन के. आपको ध्यान रखना है कि आप वो वीडियो को बराबर से देखो. मैंने उसमें क्या ट्रिक और क्या लॉजिक लगाया था जब मेरे टाइम पे मैंने एग्जाम दिया था, और मैं आपको वो शेयर करने वाला उसके अंदर सेम टू सेम चीज़, तो आप उस पर प्लीज़ ध्यान देना. ऑलराइट, देन मूविंग फर्दर अहेड, मैं आपको बता दूँ यहाँ से कि क्या इंपॉर्टेंट है. ये ग्राफ को प्लीज़ करके जाना अच्छे से. ये ग्राफ को अगर आप मिस आउट करते हो दैट मीन्स आपकी और मेरी कट्टी हो जाएगी पक्का, बिकॉज ये ग्राफ क्वेश्चन आंसर फॉर्म में आपको पूछा जा सकता है. 6 मार्क के लिए आने वाला, मतलब 1% की धज्जियाँ नहीं उड़ाने का आपको, मैं सीधे सीधे बोल दूँ आपको. अगर आपको नहीं समझ में आता ना, ये ग्राफ समझ में नहीं आ रहा है, तो आप मुझे प्लीज़ एक बारी मैसेज कर देना इंस्टाग्राम पे, या मेरे को जीमेल करके इसकी फोटो भेज देना, मैं आपको पर्सनली समझा दूंगा इसको. और अदरवाइज आई विल ट्राई टू मेक अप अ वीडियो. रेड कलर का किधर है पॉइंट? यस. Answer the following question. We have got question here. Why mining has not developed in the western part of Brazil? Western part of Brazil में mining क्यों develop नहीं है आपको बताने का है. आपको पता रहेगा वहाँ पर Amazon River है, पानी गिल्ली होने की वजह से, मट्टी गिल्ली होने की वजह से वहाँ पर mining develop करना is not that easy. And मैंने बोला था ना आपको differences in fishing of Brazil और India का थोड़ा एक बार देख लेना, refer कर लेना, distinguish between form में आएगा. Okay, then moving further ahead, यहाँ पर एक आधा भरा हुआ, नहीं मतलब कुछ भी नहीं भरा हुआ मैप दिया हुआ है आपको, कोई मतलब का मैप नहीं है ये. देन टूरिज्म एंड ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन में आते हैं 9th chapter में, विच इज़ द लास्ट फाइनल एंड द बेस्ट चैप्टर. आई मस्ट से आई एम इन लव विद दिस चैप्टर, बिकॉज इतने ईजी आंसर है ना ये चैप्टर में, बिकॉज अगर कोई बच्चा भी पढ़ने बैठेगा ना उसको आराम से याद हो जाएगा. वाई एम आई यूजिंग बिकॉज एवरी टाइम फॉर नो रीजन वाई. देन ओ यो, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ ये चैप्टर में क्या इंपॉर्टेंट है. ट्रांसपोर्ट रिलेटेड सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है. ये अपने ये जो इतना बड़ा मैप आके गया है यहाँ से ऊपर से नीचे, वो अपने मैप वाले क्वेश्चन में कवर अप कर लिया है. ऑलराइट, एंड नाउ ओवर योर आई कम कम ऑन जंप ऑन टू द एक्सरसाइज पार्ट एंड आई लेट यू नो व्हाट इज इंपॉर्टेंट एंड व्हाई. ओवर योर एज वी कैन सी दैट वी हैव गॉट डिफरेंशिएट बिटवीन, आई वुड टेल यू ऑल द 3 डिस्टिंग्विश बिटवीन आर इंपॉर्टेंट. None of this stands less important. All 3 are important. Okay? While in geographical reason, I would like to tell you over here, guys. Ecotourism has been more developed in Brazil. A dense network of railway has been developed in the North Indian plains. Development of transport is good for country's progress. We rely on the sea route for international trade. यहाँ पर B को छोड़ के सब कुछ important है. Guys, मैं आपको बता दूँ कि आप मन में सोचते रहे कि सर ने तो सभी कुछ important बोल दिया है, अभी हम लोग क्या करें, मतलब सर टाइम पास कर रहे हैं क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं. मैं आपको बता दूं, पेपर पहली बार आप लिखने वाले हो ये सब्जेक्ट का, ये पेपर अब तक का हुआ ही नहीं है, तो मैं भी आपको शॉर्ट इन्फॉर्मेशन नहीं बता सकता हूँ. मैं ये वीडियो डालने के पहले एकदम नीचे डिस्क्रिप्शन में ना बोल्डिंग करके लिख दूंगा कि गाइस प्लीज़ डू नॉट जस्ट बी रिलायबल ऑन टू दिस इम्पॉर्टेंट थिंग.
You just need to make sure that you are just referring everything. You have to put your two eyes gazing across each and every word of this particular textbook, because anything and everything that's going to be asked to you can be out of this important, cannot be out of this important. If you are just coming up on after examination on the examination day and you'll be telling that sir apne importance diye usme se kuch bhi nahi aaya, because ek baar hi aisa hua hai marathi ke time pe maine teen poem appreciation diya tha usme se ek bhi nahi aaya. You guys come up like I don't know how did you come up like and just started you know texting or usme se kuch nahi aaya, and there were different group people who were telling sir jo bhi aapne padhaya wahi aaya, जो भी आपने पढ़ाया वही आया, जो भी आपने पढ़ाया वही आया. दिस वॉज लाइक यू नो आई वॉज लाइक अनेबल टू डिसाइड वॉट डू वॉन्ट गाइस से अप्रॉक्सीमेटली. देन ओवर हियर मैं आपको बता दूं कि वो बात तो चलती रहेगी अपनी, यहाँ पर मैं इंपॉर्टेंस पहले मार्क करवा दूं. एक ही दिन बचा है आपके पास और एक ही दिन आपकी आज़ादी के लिए बचा है, वो बता दूं मैं स्पेसिफिकली. आज़ादी से याद आया मुझे, कोई कोई लोग नीट को लेके JEE को लेके मेरे को ऐसा लगता है कि एग्जाम खत्म क्या हुआ है दूसरे दिन वही ज्वाइन करने वाले. भाई थोड़ी लाइफ जियो, थोड़ी जिंदगी जियो अपनी. ऊपर वाले ने बताया आपको 7 दिन बनाया था ना, तो 7वें दिन उसने रेस्ट किया था, आप थोड़ा रेस्ट लो. करियर को लेके लाइफ को लेके इतना सीरियस मत हो. लाइफ में ना थोड़े चांसेस और अपॉर्चुनिटीज ऐसे भी रखो जिसमें आपको ना सरप्राइजेस मिले, जिसमें आपको ना मैजिकली ऑ मोमेंट मिले. समझ में आया? आप लाइफ में अपने आप को इतना सेट करके रख दोगे ना, भाई मेरे को ये करना है, मेरे को वो करना है, मुझे 5 साल में ये करना है, मुझे 10 साल में ये करना है, मुझे 30 साल में ये करने का है. यू कुड नॉट इवन इमेजिन वेयर द हेल यू आर गोइंग टू रीच देयर. आप जो भी कर रहे हो आपको इसके ऊपर भरोसा रहना चाहिए कि भाई मैं कर रहा हूँ जिसके अंदर मुझे शांति मिल रही है, मेरे दिल में सुकून मिल रहा है. एंड नॉट जस्ट बिकॉज रैट रेस चालू है, अरे शर्मा जी का बेटा वो कर रहा है तो मुझे भी करना चाहिए क्योंकि मेरे माँ बाप शर्मा जी के बेटे से ज़्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं एंड ऑल दैट फ्रिकिंग बुलशिट. अगर आपके पेरेंट्स आपको सता रहे हैं तो प्लीज़ मुझे बता दीजिए, मैं उनसे पर्सनली बात करूँगा आफ्टर गेटिंग अ नंबर फ्रॉम एनीवेयर एंड देन वील जस्ट ट्राई टू कम्फर्म. Okay, make sure that you are not at all following any rat race. You are giving enough amount of time to decide what's better for you in the coming future life. And then after, we can just have that best life coming on to you and that best vibes coming on to you. All right. I am there for the whole journey of your life to guide you. Don't worry, guys. I'm not here just for 8 papers and that's it. We are here. We are connected. Your life is what is my purpose stand for. All right, so don't worry, ये एग्जाम में आ जाएगा question number 7. आगे बढ़ते हैं डी के आगे मैंने मार्क किया. नहीं बिल्कुल नहीं, यहाँ पर डी को आपको पढ़ना ही नहीं है. ये अंडू हो गया. All right, मैं आपको बता दूँ यहाँ पर question number 6, question number 7 आपका अच्छा खासा हो गया है. यहाँ पर question number 4 और बस टेक्स्ट बुक खत्म हो गई आपकी. आई एम सो सॉरी मैंने बीच में आपको इतना बड़ा लेक्चर दे दिया लाइफ को लेकर, बट मुझे ना इतने क्वेरीज आ रहे हैं ना इंस्टाग्राम पे, मुझे ऐसा लग रहा है कि बाप रे इन लोगों के पीछे किसी ने ऐसा लग रहा है स्क्रूइंग करके रखा है क्या. मतलब जैसे एग्जाम हो जाएगा वैसे ही तुम लोग फटाक से JEE NEET का नीट का प्रिपरेशन चालू कर देना, CA कर देना, CS कर देना. ओ माई गॉड, एटलीस्ट ब्रीथ, सांस लो. एक तो 2 साल के बाद में सांस लेने मिल रहा है अच्छे से, खुली हवा में जाके सांस लो बाबा. उसके बाद में सोचो नेट करना है, नीट करना है, JEE करना है, CS करना है, CA करना है, कहाँ जाओगे करके. ऑलराइट गाइस, चिल अप, टेक योर टाइम एंड देन विद दैट वी कैन डू एवरीथिंग. अगर आप सबसे पहले तो आपने कुछ भी नहीं किया है तो एक बात याद रखो कि मेरे चैनल के ये वीडियो को लाइक कर दो. सबसे इम्पोर्टेंट तो यही चीज़ है. फिर सब्सक्राइब करो, मैं आपके साथ में रहूँगा, ऑटोमेटिकली सब कुछ सही रहेगा. और घंटी बजाओ अगर नहीं बजाया तो, एंड उसके बाद में जो भी होगा देखेगा, हम लोग दोनों साथ में देखेंगे आप और मैं, समझे. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो टिल दिस एंड. आई होप यू विल डेफिनेटली शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड मेक देयर आईज ओपन इफ दे आर फॉलोइंग शर्मा जी का बेटा. एंड अनटिल एंड अनलेस वी मीट फॉर द वेरी नेक्स्ट टाइम, ऑल द बेस्ट.